3, 2, 1. Hey guys, welcome to Creative with Ishani. It's me Ishani and आपको एक ट्विस्ट बता दूं तो मेरे चैनल में कोई नया मेहमान आने वाला है। पूछो कौन? वो है मेरी सिस्टर कैट। सो गाइस ये मेरे चैनल में नहीं आई है। हाय बोलो गाइस। हाय गाइस। एंड ये गगनदीप, आप शायद जानते हो गगनदीप ऑफिशियल को, तो वो उसके चैनल में भी आई थी, लेकिन इस बार ये पहली बार मेरे चैनल में आई है। एंड आज हम लोग करने वाले हैं नो हैंड फूड ईटिंग चैलेंज। तो हम लोग को यहाँ पे हम लोग के हाथ बंधे रहेंगे एंड यहाँ पे कुछ फूड आइटम्स रखे रहेंगे। तो हम लोग क्या करना है, उसको पहले हम लोग को उसको बिना हाथ के खाना है। तो आप सोच ही सकते हो कैसे खाएंगे, क्योंकि हम लोग के लिए आईज, नोज और ईयर्स और हैंड्स बहुत ज़रूरी होते हैं। आईज से हम लोग देख सकते हैं, ईयर से हम लोग सुन सकते हैं और नोज से सूंघ सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं। एंड हाथ तो आपको पता है हम लोग खा सकते हैं। अगर हाथ नहीं रहेगा तो हम लोग खाएंगे कैसे, कपड़े कैसे पहनेंगे एंड पढ़ेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे। सो इसलिए इसी से रिलेटेड है ना, इसी से रिलेटेड हम लोग ने चैलेंज लाया। तो चलिए शुरू करते हैं। 1 मिनट। आपको इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं आपको हर दिन बोलती हूँ, जैसे मैं जितने भी वीडियो बनाए मैंने हर दिन बोला है आपको कि प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट कीजिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो चलिए शुरू करते हैं। राउंड 1। हाथ बन गए। सो गाइस हम लोग आ चुके हैं एंड अभी हम टाइमर स्टार्ट करेंगे। सो गाइस अभी मैंगो खानी है, आप देख सकते हो, दिख ही रहा होगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्ट करो शिवानी, स्टार्ट। एक सेकंड हाथ खुलवा गाइस। हाथ वो गई है सलोनी से वो खुलवाने, ये टाइमर्स खुलवाने। आ गई। ओके खाना शुरू करते हैं गाइस। बहुत मुश्किल खाना है। देखना तो छूने लगा है, दम भी होने वाला है इसका। तो स्टॉप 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 स्टॉप। सो गाइस हम लोग हाथ खुलवा के आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। सो गाइस आप देखिए मैंने कितना खाया है, आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखिए मैंने आगे पीछे से खाया है एंड इसने मतलब टोटली ख़त्म कर दिया है। तो फाइनली शिवानी जीती है। देखा तुझे जीत नहीं सकती। मीठा है। चलिए अब नेक्स्ट राउंड पे। राउंड 2। आ गए, वाह आ गया हम लोग का। सो गाइस हम लोग फिर से राउंड 2 में आ गए, हाथ बंधवा के। और इस बार हम लोग को आया है ओरियो बिस्कुट, ओरियो बिस्किट आया है, ये मेरा फेवरेट है। एंड हम लोग को 2 ओरियो बिस्किट्स मिले हैं एंड उसका थोड़ा सा आधा दिया है। तो अभी हम टाइमर स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 गो स्टार्ट।
पकड़ा ही नहीं रहा। अलग खा रही हूँ। मुझे वाई भी मिला है गाइस, वाई मिला है। कम टाइम बच जाएगा गाइस, 20 हो गया है, 20 होने वाला है, 20 सेकेंड्स। फिनिश। Finish guys. Round 3. Oh wow, real. So guys, लगा मेरा है real tight, मेरा हाथ बंधा है. Guys आप मेरा देखेंगे जब तक मेरा हाथ मिलता ही नहीं है पहली बार जब बंधा. My God, जिसने भी एक गेम सोचा है ना, बाद में ना मैं उसकी बैंड बजाऊंगी, सही बता रही हूँ. So guys, सलोनी सोचा है उसकी बैंड होगी. सलोनी तू गई. So guys, चलिए मजाक बाद में. अभी देखिए हम लोग को ये स्ट्रॉ, यहाँ पे जो स्ट्रॉ दिया है, अभी नहीं उठाना है, रखो नीचे. गाइस वो खा जाएगी, अभी खा जाएगी पक्का है. So guys, ये स्ट्रॉ हम लोग उठा के इसमें डालना है और जो सबसे पहले डाल दिया वो विनर. So guys देखिए यहाँ पे फॉइल इसका बंद है. अरे गाइस कैसे दिखाऊं, गिर जाएगा. गाइस शायद दिख नहीं रहा होगा, ये बहुत वो है ना, वाइट कलर है. So मेरा हाथ भी बनता है, तुम दिखा. लेट्स गेट स्टार्ट. ये देखिए 1. ओके हो गया, बस हो गया. 1 2 3 गो. गाइस ये बहुत समझ रहा है बदमाश. मत डरना. ओह इसका गिर गया. उठा दे. ओह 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 माय गॉड. सो गाइस ना डल गया. इट्स मीन उठा दिया अपने हाथों से, ये हार चुकी है वैसे भी. सो मैं इसको पीती हूँ तो वो डाल रही है. सो गुड. मेरे बदल तू पिया. तुम्हारे कैसे? मेरा है. अरे मेरी गिरा था ये क्या? अच्छा रुक, नहीं तू नहीं पी सकती. छोड़ यहाँ से. मम्मी तो पूरा पी जाएगी, मैं छोड़ूंगी नहीं. So guys ऑफिशियली मैं जीत चुकी हूँ और मेरी प्यारी बहना हार चुकी है. So अब बचा हम लोग का लास्ट राउंड. तो चलिए उसमें चलते हैं. अब मुझे उसमें तो मैं ही जीतूंगी, देख लेना. नो. राउंड 4. So guys अब हम लोग का राउंड होने वाला है 4. मेरी बहन अभी तक आई नहीं है. गाइस देखा गाइस, एंड गाइस शैतान का नाम लिया, शैतान हाजिर हो गया. माय गॉड पूरी शैतान है ये. तो गाइस हम लोग आ चुके अपने लास्ट राउंड के साथ. नहीं हो रहा मुझे लास्ट है ना. अरे 5th लास्ट है. मुझे लगा 5th क्लास. 5th. तो गाइस अभी आया है, अभी क्या आया है? केक. केक आया है, केक है. लेकिन इसका रैपर से उतारा क्यों नहीं? फिर रैपर क्यों नहीं उतारा? ओह गाइस पता है हम लोग क्या करना है, इसका रैपर को पलट के उसके बाद हम लोग को केक खाना है, वो भी ओनली 2 मिनट्स में. 2 नहीं 3 मिनट्स. 2 3 2 स्टोन पेपर सीजर. स्टोन पेपर सीजर शूट. ये जीत गई. गाइस अब कुछ खाने को कर देती हूँ. 1 2 1 मिनट.
अपना केक तो आगे कर ले। सो गाइस केक आगे कर चुके हम लोग। क्या मैंने क्यों भाई तो वैसे मैं फर्स्ट टाइम कर दी गाइस। चलो 1 चलो स्टार्ट करो 1 2 3 स्टार्ट। तो काम होगा बहुत टाइम है। मैं तो आराम से खाने वाली। तो गाइस मैं हार जाऊंगी। ये पानी ना दो यार। डिस्टर्बेंस मेरी मम्मी आई थी। मुझे खत्म करना। फिनिश। मैं जीत गई। तू हार गई तू हार गई तू हार गई। गाइस बताइए कौन जीता। इसी प्लेट में अभी बहुत सारा है, मेरी प्लेट बहुत कम है, इसलिए मैं जीत गई हूँ और मेरी बहन हार चुकी है। ओह बेचारी हार गई। तू तो बहुत कह रही थी कि मैं जीत जाऊंगी मैं जीत जाऊंगी। बस सारी शानी मेरा हाथ खोल। बाहर गई ना। चलो मेरा हाथ खुल गया गाइस। मैं चाटनी आ रही इसको। पागल नहीं तो कैसे चाटनी की क्या मन कर दूं। ठीक है गाइस ईशानी नहीं दिख रही कहाँ गई। अच्छा छोड़िए गाइस मैं आपको एक बात बताऊँगी गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मैंने वीडियो नहीं देखती। ओके तो गाइस देखिए गगनदीप ऑफिशियल और ऑफिशियल जो भी था वो और ईशानी क्रिएटिव ईशानी और अन्य सिंडी और हाँ ग्रीडी पपाया और कैट ऑफिशियल 5 दोस्त हैं गाइस। हमने चैलेंज रखा है कि किसके सबसे ज़्यादा लाइक्स और सब्सक्राइब्स होंगे। तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। बाकी का सब्सक्राइबर्स ना हटवा ही दीजिए मैं तो बोलूँ बस मुझे सब्सक्राइबर्स रहने चाहिए मैं जीत जाऊँ गाइस प्लीज़ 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 प्लीज़। ओह तो यहाँ पे सीक्रेट बताया जा रहा है गाइस। मैं अरे वो मैं गाइस बोल रही थी ना गाइस हम लोग कहते हैं पहले पुराना वाला जो नहीं रखे थे वो था। तुम चिंता मत पता है मुझे पता है। अरे चिंता मत करो कुछ नहीं होता ना गाइस। इसके वीडियो को आप 0 लाइक्स करिए। नहीं ये बहुत बोल रही है कि मेरे सब्सक्राइबर्स को इतना पढ़ाती गाइस। कितनी फटोगी शानी 2000 में पहले झापड़ खा ले रुक जाइए मैं गाइस अभी थोड़ी देर में उसको पीट के। सो गाइस पीट पाट के आ गए और फिर से हम लोग के हाथ क्यों बन गए गाइस क्योंकि अभी तो 5th पीरियड की बात है ना। आई मीन 5th राउंड तो ब्रेक के बाद है ना। हाँ और ये पानी क्यों रखा। ओह हम लोगों ने ग्लास में पानी मांग खा लिया कटोरे पड़े थे सब ने। तुम चलो पानी पी के बताती हूँ तुझे। तुम्हारा वीडियो खत्म हो जाएगा ना अपना वीडियो। और स्ट्रॉ दो स्ट्रॉ नहीं करियो। हाँ सो गाइस हम लोग बिल्लियों की तरफ नहीं पड़े कुत्ते बिल्ली तो कुत्ता है बिल्ली क्योंकि मेरा नाम भी कैटी है। ठीक है चलो 1 2 3
गाइस बहुत मुश्किल है। ईशानी खाली और गिर गया। मैं थोड़ा सा बचाया। गाइस गिर गया। खाली हो गया। अब चलिए आपसे हाँ। सो गाइस हमने अपना पानी फिनिश कर लिया। एंड गाइस चलिए आपको मिलते हैं हम लोग 5th राउंड में। Please like, subscribe and share to my channel name Creative with Ishani and my sister's channel Cat Official. Please, please, please. I know you like and subscribe to both channel. Now we are going to round. Which round you know that? Which round we are going to? So now please, I was saying again, please like, subscribe to both channels Creative with Ishani and Cat Official. Please, please, please. Thanks. Please कम से कम आप लोग हम लोग को 100 लाइक्स तक पहुंचा दीजिए। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, आप इतना तो कर ही सकते हैं हम लोग के लिए। एंड सब्सक्राइब ऑल्सो। राउंड 5। वाओ जेम्स। सो गाइस इस बार हम लोग को जेम्स आया है, पर ज़रा दिख नहीं रही है। सो टाइमर हम लोग तो नहीं उठाए हैं। 1 मिनट गाइस, टाइमर स्टार्ट करना पड़ेगा तो उसके लिए नाक चलो नहीं स्टार्ट कर दो। सो गाइस आप देख सकते हैं मेरा हाथ बंद है। तो मेरे हाथ खुले हैं क्योंकि मैंने मेरा हाथ हाँ मैं स्टार्ट कर दूंगी। ओके 1 2 3 स्टार्ट। फिनिश। सो गाइस इसके मुंह में है यानी इसमें मैं जीती हूँ। सो गाइस इस बार मैं जीत चुकी हूँ। एंड एक और राउंड नो हाँ 5 राउंड हुआ है गाइस। तो मैं आपको बता दूं कि मेरे कितने पॉइंट्स हैं। 1 मिनट में हाथ खुलवा के आती हूँ। सो गाइस मेरे हाथ तो बस वो लगे थे उसमें। सो मेरे हाथ खुले हैं। तो हम लोग मेरे पॉइंट्स हैं टोटल 3 एंड मेरी बहन के पॉइंट्स हैं 2, क्योंकि हम लोगों ने टोटल 5 किए थे तो उसमें से 3 में मेरे पॉइंट्स हैं और इसके 2 है। तो इसका मतलब मैं जीती हूँ। सो गाइस तूने पहले शुरू किया था। गाइस वो चीटा रखी है बोली तेरा मेरा हाथ खुला है गुस्सा होती है। सो गाइस कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना। और इस बार मेरी बहन भी, मेरी प्यारी बहन भी आई है, तो अगर आप चाहते हो कि मैं इसकी वीडियो में बार बार आऊँ तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसको थोड़ा इतना डिटेल्स में नहीं मालूम। सो गाइस वीडियो कम बनाती हूँ ना इसलिए। सो ये भी अब इसका भी एक नया वीडियो आया है कैट ऑफिशियल, तो उसको भी जाके लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो नहीं चैनल, आई मीन चैनल ओनली। सो बाय बाय गाइस। मैं थोड़ा बाय बाय गाइस। बाय गाइस।